गोलगप्पे गोलगप्पे गोलगप्पे। एक प्लेट पानी पूरी लगा दो। ठीक है। ऐसे ही फंसाऊंगी इसको। ये खेबड़ी इतना हंस क्यों रही है? पता है आप हमारी दुकान में सबसे ज्यादा हैंडसम आने वाले लड़के हो। ओह, क्या सच में इतना हैंडसम हूँ मैं? आप यहाँ रोज आया करो, मैं आपको गोलगप्पे खिला खिला कर मिस्टर इंडिया बना दूंगी। ओह, पक्का काली दाल में कुछ ना कुछ तो काला है। बाकियों के लिए तो मैं 50 रुपए प्लेट लगाती हूँ, लेकिन आपके लिए 200 रुपए प्लेट है। अबे खेबड़ी, ज्यादा मक्खन में लगा समझ गई, 10 रुपए प्लेट